हेलो दोस्तों, टेक टू बूम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है फहद। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि किस तरह से हम अपने डेस्कटॉप के लिए एक प्रोसेसर को चूज करें। दोस्तों, अक्सर लोगों को सीपीयू को चूज करने में कंफ्यूजन होता है कि हम अपने किस वर्क पर्पस के हिसाब से किस तरह का प्रोसेसर लें, किस तरह का प्रोसेसर में लेना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यही कंफ्यूजन दूर करूंगा कि आखिर सीपीयू में हमें क्या देखना चाहिए, किस तरह से हम अपनी नीड के हिसाब से एक अच्छा प्रोसेसर ले सकते हैं और क्या देख करके ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अपने चैनल टेक टू बूम को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन हिट करके सब्सक्राइब कर लें और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस जल्दी से मिल जाए। दोस्तों, जब भी हम प्रोसेसर चूज करें सबसे पहले हमें यह देखना चाहिए कि प्रोसेसर जो है हम किस पर्पस के लिए ले रहे हैं, यानी कि हम जो सिस्टम बिल्ड कर रहे हैं पूरा, तो उस सिस्टम को हम किस वर्क पर्पस के लिए यूज करेंगे। यानी कि हमारा जो सिस्टम है वो ज़्यादा से ज़्यादा हम उसको यूज करेंगे फोटो एडिटिंग या वीडियो एडिटिंग के लिए, हम उसका ज़्यादा यूज लेंगे गेमिंग के अंदर, या फिर हम एक ऐसा सिस्टम बिल्ड कर रहे हैं जिसका हम कैजुअल यूज करेंगे, एक जनरल टास्क जो इतने भी होते हैं कंप्यूटिंग के, ज़्यादा हैवी टास्क नहीं है, MS ऑफिस हो गया है, ब्राउजिंग वगैरह के टास्क जो होते हैं, इस तरह का हम एक पीसी बिल्ड कर रहे हैं जिसपे हम जनरल टास्क लेंगे। फिर उस वर्क पर्पस को देखने के बाद में हमें अपना बजट सेट करना होता है कि हमारा कितना बजट है टोटल, यानी कि हमारा 20,000, 25,000, 30,000, 50,000, 1 लाख, कितना बजट है भाई हमारा टोटल, जितना हम अपना स्पेंड कर सकते हैं अपनी पीसी बिल्ड के अंदर। और बजट जो है बहुत ज्यादा मायने रखता है, मैं कहूँगा सबसे ही ज्यादा मायने रखता है, क्योंकि जाहिर सी बात है सब चीजें हम अपने बजट को ही देखते हुए खरीद पाते हैं। दोस्तों, अब इन चीज़ों के अलावा अब जो प्रोसेसर जो बेसिकली चूज़ किया जाता है वो ज़्यादातर 4 चीज़ों को देख के चूज़ किया जाता है इन जनरल, कि उसमें नंबर ऑफ कोर्स कितनी है, नंबर ऑफ थ्रेड्स कितनी है, कोर क्लॉक कितनी है और उसकी जनरेशन कौन सी है। लेकिन दोस्तों, जो चौथा पॉइंट है जनरेशन का, लोग अक्सर जो है प्रोसेसर परचेज करने में इस चीज़ पे ज़्यादातर ध्यान नहीं देते हैं, या कहते हैं लोगों को इतना जानकारी भी नहीं होती है। और ज़्यादातर जो मेन जानकारी लोगों को होती है वो ये होती है कि भैया ज़्यादा कोर्स हों, ज़्यादा थ्रेड्स हों और कोर क्लॉक कितनी होगी, कितना गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है, और इसी के बिना पे जो है ज़्यादातर लोग प्रोसेसर परचेज कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों, जनरेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करती है प्रोसेसर की परफॉर्मेंस, उसकी पावर में। फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि AMD की FX सीरीज आई थी 4 से 4-5 साल पहले, जैसे कि FX सीरीज के ऑक्टा कोर प्रोसेसर थे, FX 8120, FX 8350, ये जो सारे प्रोसेसर थे ऑक्टा कोर प्रोसेसर थे, 8 कोर वाले प्रोसेसर थे, और ओवरक्लॉक भी हुआ थे, अनलॉकेबल प्रोसेसर थे, 4 गीगाहर्ट्ज़ तक, 4.3, 4.4, अलग अलग अपने वेरिएंट्स के हिसाब से। तो अगर मैं उनको कंपेयर करूं, प्रेजेंटली AMD के ऑक्टा कोर प्रोसेसर है जो कि Ryzen 7 2700X, तो परफॉर्मेंस में जो है बहुत जमीन आसमान का फर्क है दोनों ही में। हालांकि है दोनों ही ऑक्टा कोर प्रोसेसर, AMD की जो FX सीरीज है वो भी 8 कोर्स का प्रोसेसर, और AMD की जो Ryzen सीरीज है, Ryzen 7 सीरीज, वो भी 8 कोर के प्रोसेसर है। लेकिन जो जनरेशन गैप है उसकी वजह से जो Ryzen 7 की परफॉर्मेंस है ऑक्टा कोर की कंपैरेटिवली टू FX सीरीज से। तो जनरेशन गैप बेसिकली क्या होता है, आपको एक मोटी मोटी सी एग्जांपल दे देता हूँ, मतलब ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, आपको एक बस समझ में आ जाएगा, आपको ज्यादा माथापच्ची करने की जरूरत नहीं है। बस ये समझ लीजिए, जो जनरेशन गैप होता है उसके अंदर हमें जो है, जो आपने देखा होगा NM टेक्नोलॉजी होती है, यानी NM12, NM15, NM18, तो नैनोमीटर जो टेक्नोलॉजी होती है वो हमारी नंबर जो होते हैं उसके डिग्रीज होते चले जाते हैं, और उससे जो है ट्रांजिस्टर जो है हमारे सेम साइज के प्रोसेसर्स में उनकी तादाद बढ़ती चली जाती है। यानी कि जैसे कि Ryzen 7 2700 और 2700X जो है ये बने हैं 12 nm की टेक्नोलॉजी पे, 12 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे। अगर मैं वही पुरानी AMD की FX सीरीज को कहूँ जो 8120, 8350 सीरीज थी, तो वो जो बने थे अराउंड शायद 22 nm की टेक्नोलॉजी पे बने थे, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं रहा, शायद 22 या 24 nm के थे, तो बहरहाल हम 22 nm मान लेते हैं। अब इसके अंदर हम डिफरेंस देखें, Ryzen 7 जो है वो है 12 nm की टेक्नोलॉजी पे, और FX सीरीज जो है सेम ऑक्टा कोर वो है 22 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर। तो NM से क्या हो गया, यानी कि जो NM टेक्नोलॉजी कम हुई, नंबर उसका कम हुआ, उससे क्या हुआ, सेम जो डाई साइज है, सेम जो उसका प्रोसेसर का साइज है, ज्यादा तादाद ट्रांजिस्टर थी एक जगह आ जाएगी, जिससे कि क्या होगा, एग्जाम्पल के तौर पर ले ले, अगर 1 मिलियन थे FX के प्रोसेसर के अंदर, तो वहीं Ryzen 7 के अंदर हमें 5 मिलियन ट्रांजिस्टर्स एडजस्ट करने की जगह मिल गई। उनका जो स्ट्रक्चर है वो छोटा होने की वजह से, जिस NM की टेक्नोलॉजी पर वो बनाया गया है। तो बस यही है कि नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर ज्यादा बढ़ गए, जिससे कि जाहिर सी बात है, एक तरह से कह दूं, नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर ज्यादा है, जाहिर सी बात है परफॉर्मेंस भी ज्यादा बढ़ जाएगी। और फिर जो आर्किटेक्चर है, जिस आर्किटेक्चर की पर उसका पूरा डिजाइनिंग किया गया है, चिपसेट पूरा जो डिजाइन किया गया है वो और ज्यादा इंप्रूव हो गया, कि पावर एफिशिएंट हो गया, और भी ज्यादा उसके अंदर इंप्रूवमेंट्स हो गए, बहुत सारी चीजें होती हैं। तो कम पावर खर्च करते हुए ज्यादा ट्रांजिस्टर्स की वजह से जो परफॉर्मेंस है नए जनरेशन की प्रोसेसर की वो ज्यादा बढ़ जाती है। तो इसी वजह से जरूरी नहीं है कि एक पुराना ऑक्टा कोर प्रोसेसर जो है पुरानी जनरेशन का नई जनरेशन के ऑक्टा कोर प्रोसेसर या क्वाड कोर प्रोसेसर की परफॉर्मेंस की बराबर की परफॉर्मेंस दे, तो हो भी आपको जो है क्लियर हो गया होगा मामला। तो इसलिए दोस्तों जो है हमें नंबर ऑफ कोर्स, नंबर ऑफ थ्रेड्स और कोर क्लॉक के साथ में जनरेशन की भी देखना चाहिए। और सीधी सी बात है, आप नई जनरेशन का
लेटेस्ट जनरेशन जो भी है आप उसका प्रोसेसर उठाओ, आपको परफॉर्मेंस बेहतरीन मिलेगी। दोस्तों अब बात आ जाती है अब जो हम प्रोसेसर चूज करें किस वर्क पर्पस के हिसाब से कौन सा लेना चाहिए। दोस्तों अगर हम बात करें बेसिक कंप्यूटिंग की, तो बेसिक कंप्यूटर के अंदर एक डुअल कोर का प्रोसेसर भी लेटेस्ट अगर मैं कहूँ 8th जनरेशन का भी, यहाँ हालांकि 9th जनरेशन आ गई है, लेकिन बेसिक में जो डुअल कोर में है पेंटियम सीरीज में वो 8th जनरेशन में भी चल रहा है। जो इंटेल पेंटियम गोल्ड है 5400 वही चल रहा है। तो वो अगर आप ले लोगे तो वो भी 2 कोर और 2 थ्रेड्स का प्रोसेसर है और वो सफिशिएंट है आपकी जितने भी जनरल टास्क हैं उनके लिए। उसी तरह से अगर मैं गेमिंग की बात करूं तो गेमिंग के अंदर जो है मॉडर्न जितने भी टाइटल्स हैं उनको चलाने के लिए कम से कम आपके पास i5 सीरीज जैसी प्रोसेसर होनी चाहिए। i5 या फिर Ryzen 5 कह लो आप। Ryzen 5 और i5 सीरीज है वो हो गई बेसिकली प्रोफेशनल हैवी गेमिंग के लिए, और उससे भी ऊपर चले आप अगर i7 में तो वो तो जाहिर सी बात है एक बिल्कुल हट्टा कट्टा गेमिंग पीसी बिल्ड कर ही देगा। लेकिन अगर मैं बात करूं कैजुअल गेमिंग की, तो कैजुअल गेमिंग के अंदर आप जा सकते हो i3, Ryzen 3 इनकी जितनी भी सीरीज है इनके अंदर, और एक जनरल टास्क के लिए आप जा सकते हो एक पेंटियम जैसी सीरीज के लिए। तो ये जो प्रोसेसर को चूज करने की बात है इस तरह से हम कैटेगराइज कर सकते हैं कि कौन सा हमें प्रोसेसर लेना चाहिए। अब ये जो मसला है कि कौन सा प्रोसेसर बेस्ट है, कौन से गेमिंग के अंदर बेस्ट है, तो उसके लिए आप जो बेंचमार्क हैं आप देख सकते हैं कि बेस्ट गेमिंग प्रोसेसर जो है कौन सा है, जो जितने भी लेटेस्ट मॉडर्न टाइटल चलवा रहे हैं आप यूट्यूब पे सर्च कर लें, गूगल पे सर्च मार लें, और फिर डिफरेंशिएट जो देखना है बेंचमार्क कंपेयर कर लो सीधी सीधे किसके अच्छे बेंचमार्क आ रहे हैं किस ग्राफिक्स कार्ड के साथ में, आप उसे कंपेयर करके देख लो, आपको पता चल जाएगा कि भैया Ryzen 5 2600 ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है गेमिंग टाइटल्स के अंदर, या फिर इंटेल i5 8400 या 9400 ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है गेमिंग्स के अंदर। तो आप बेंचमार्क आराम से कंपेयर करके आप देख सकते हैं कि कौन सा प्रोसेसर जो है इंटेल या Ryzen में या Ryzen के ही अपने आप में इंटेल की अपने आप के प्रोसेसर्स में किसकी परफॉर्मेंस ज्यादा बेहतर है, एक दूसरे में बेंचमार्क से आप कंपेयर कर सकते हैं इजीली। और फिर इसी के साथ ही आपको मान लो एक 3D मॉडलिंग वगैरह रेंडरिंग वगैरह करनी है, 3D मॉडलिंग जैसी ग्राफिक्स डिजाइनिंग वगैरह करनी है, तो उसके लिए फिर आप जो है इंटेल i7 और Ryzen 7 जैसी सीरीज के ऊपर जा सकते हो। अब मैं कहूँ अगर i9 सीरीज भी अगर आई हुई है और Ryzen की 9 सीरीज भी आने वाली है, तो वो जो सीरीज है वो बेसिकली 3D रेंडरिंग 3D मॉडलिंग जैसी अगर आप कर रहे हो, जैसे कि आपने एवेंजर्स मूवी वगैरह और भी जितनी हॉलीवुड के एनिमेटेड मूवीज वगैरह देखते हो, एनिमेशन जो होता है इतना जबरदस्त कि जो एकदम रियल लाइफ सिनेरियो जैसा लगता ही नहीं एनिमेशन है, सब कुछ रियलिटी का ही है। तो उस लेवल की जो ग्राफिक्स एनिमेशन होते हैं वहां पे हमें i9 या फिर Ryzen 9 जैसे प्रोसेसर की जरूरत पड़ती है, क्योंकि वो बहुत हैवी लेवल की एडिटिंग होती है, तो बड़ी 3D मॉडलिंग होती है उसके अंदर, और उसकी रेंडरिंग वगैरह में भी काफी ज्यादा पावर चाहिए होती है। लेकिन एक अच्छी जनरल वीडियो एडिटिंग वगैरह के लिए, फोटो एडिटिंग वगैरह के लिए और अच्छी जनरल गेमिंग के लिए i7 और Ryzen 7 तक के प्रोसेसर्स बहुत ही सफिशिएंट है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं गेमिंग की खास तौर पे, तो गेमिंग के अंदर CPU जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। यानी कि ये नहीं कि आपने एक अच्छा ग्राफिक्स कार्ड लगा लिया गेमिंग के लिए, बहुत ही बेहतरीन RX 580 या फिर RTX 2060 2070 2080 Ti जैसा ग्राफिक्स कार्ड लगा लिया और आपने प्रोसेसर लगा लिया एक i3 या फिर Ryzen 3 जैसा, तो उससे जो है आपकी गेमिंग परफॉर्मेंस अच्छी नहीं मिलेगी। वो जो है आपके ग्राफिक्स को पूरी पावर पे उसकी चलने नहीं देगा और बॉटल नेकिंग होगी। तो इसलिए एक प्रोसेसर जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करता है ग्राफिक्स कार्ड को उसकी पूरी परफॉर्मेंस में चलने के अंदर। यानी कि आप ग्राफिक्स कार्ड जैसा भी लगा रहे हो तो उसके साथ आप प्रोसेसर भी उतनी ही कंपेटेबिलिटी का, उतनी पावर लेवल का लगाओ, जिससे कि आपके ग्राफिक्स की पूरी पावर भी मिल सके और प्रोसेसर की पूरी पावर भी सही से मिल सके। यानी कि ना प्रोसेसर में बॉटल नेकिंग हो, ना ही ग्राफिक्स कार्ड के अंदर बॉटल नेकिंग हो। और FPS निकालने में भी CPU का बहुत बड़ा रोल होता है। जाहिर सी बात है जब बॉटल नेकिंग होगी तो आपका जो GPU कितना भी पावरफुल हो, CPU लो एंड होने की वजह से पूरे FPS जो है नहीं निकल पाएंगे गेमिंग के अंदर। तो इसलिए हमेशा प्रोसेसर को जो है ये देख के चूज करें कि आपके ग्राफिक्स कार्ड से कंपेटेबल है या नहीं है। तो इस तरह इसके अंदर आपकी जैसे PC बिल्डर साइट है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पे PC पार्ट्स को आप अपने कंपेयर करके देख सकते हैं। यानी कि प्रोसेसर सेलेक्ट कर लो, उसके अंदर अपना मदरबोर्ड, रैम वगैरह सेलेक्ट कर लो, GPU सेलेक्ट कर लो, तो कंपेटेबिलिटी दिखा गया जो आपने प्रोसेसर और ग्राफिक्स कार्ड वगैरह चूज करा है, रैम वगैरह चूज करिए, वो कंपेटेबल है या नहीं, तो आप नीचे वेबसाइट पे यहाँ से जाके चेक कर सकते हो। इसके साथ ही एक और चीज आती है जैसे कि APUs जो होते हैं, यानी कि जो AMD जो है अपने इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स वाले जो प्रोसेसर्स होते हैं उनको APU कहता है। हालांकि इंटेल के अंदर ज्यादातर जो है इंटीग्रेट ग्राफिक्स आते ही आते हैं, लेकिन वो बहुत थके हुए ग्राफिक्स होते हैं। इंटेल के जो इंटीग्रेट ग्राफिक्स होते हैं कंपैरेटिवली अगर AMD के जो इंटीग्रेट ग्राफिक्स होते हैं जैसे कि Ryzen 2400G है, Ryzen 3 2200G के अंदर जो ग्राफिक्स है, Vega 8 Vega 11 ग्राफिक्स, तो वो अपने आप में काफी पावरफुल ग्राफिक्स होते हैं इंटेल के इंटीग्रेट ग्राफिक्स के कंपैरिजन में। तो अगर आपको एक कैजुअल लेवल की गेमिंग करनी है, कैजुअल लेवल की अगर फोटो एडिटिंग वीडियो एडिटिंग वगैरह करनी है, तो आप एक इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स वाला AMD का प्रोसेसर ले सकते हो, Ryzen 3 जैसा या फिर Ryzen 5 जैसा, अपने बजट के हिसाब से कि भाई किस लेवल की आपको गेमिंग करनी है। मैं चाहता हूँ हल्के फुल्के एक नॉर्मल गेम टाइटल्स करा रहा हूँ, लेटेस्ट जितने भी गेम्स हैं वो ज़्यादा ना खेल पाऊँ, कोई दिक्कत नहीं है। मीडियम लेवल के अगर मैं गेम खेलूँ, मीडियम सेटिंग्स के ऊपर बस गेम चल जाए जो है, तो आप Ryzen 3 2200G ऐसा प्रोसेसर ले सकते हो जिसमें Vega 8 ग्राफिक्स मिलते हैं
और वो आपका GTA जितने जैसे सैन एंड्रियास, GTA 5 सैन एंड्रियास वगैरह, जितने भी मॉडर्न टाइटल्स वगैरह हैं, सारे ही नहीं, जितने अराउंड 50-60% कह लो आप मॉडर्न टाइटल जितने हैं, उनको मीडियम सेटिंग से लो सेटिंग्स के ऊपर आराम से खींच तान के चला लेगा वो 720p के रेजोल्यूशन के ऊपर। थोड़ा और बेटर चाहते हो आप अगर इंटीग्रेट जीपीयू के साथ में, तो आप ले सकते हो Ryzen 5 2400G। वो आपके जितने पुराने से लेके मॉडर्न टाइटल्स जितने भी, वो आपका मीडियम सेटिंग्स के ऊपर आराम से खींच तान के चला लेगा, कुछ मीडियम कुछ लो के ऊपर 720p के रेजोल्यूशन के ऊपर। 1080p के रेजोल्यूशन पे आपको अगर अच्छी गेमिंग करनी है 720p या 1080p या 2K के ऊपर, तो फिर आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड लगाना ही लगाना है। डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड के बिना काम नहीं चलेगा। और ग्राफिक्स वाली कम से कम 10,000 रुपए के बजट के ऊपर के ग्राफिक्स कार्ड है, उनकी बात कर रहा हूं मैं। 10,000 रुपए के नीचे के जितने बजट के ग्राफिक्स कार्ड है, सेकंड हैंड मिल जाए आपको वो अलग बात है, लेकिन फर्स्ट हैंड की मैं बात कर रहा हूं। जैसे कि RX 570 4GB ग्राफिक्स कार्ड हो गया, इतना कम से कम ग्राफिक्स होना चाहिए। 4GB की मेमोरी कम से कम होनी चाहिए। मैं रिकमेंड करता हूँ कि 2GB की मेमोरी आज के टाइम में बहुत कम हो जाती है। मॉडर्न टाइटल्स हैं जो चल तो जाएंगे, लेकिन उनसे पूरा जो है गेम में परफॉर्मेंस आपको नहीं देगी। तो इसलिए 4GB का कम से कम आज के टाइम में 2019 के अंदर ग्राफिक्स कार्ड रिकमेंडेड है। जैसे कि RX 570 हो गया आपका, और उसके ऊपर फिर आप चले आओ 1660 हो गया, 1660 Ti हो गया, 2060 एंड अब जितने भी हैं। तो खैर यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड की हम बात नहीं कर रहे हैं, एक मैंने जनरल आपको बता दिया ग्राफिक्स कार्ड क्या अहमियत रखता है और क्या हमें देखना चाहिए जरूर। और प्रोसेसर को चूज करने में एक बात और बताता हुआ चलूं, कई बार ये भी लोग गलती कर देते हैं कि प्रोसेसर जो है ले लिया भैया ओवरक्लॉकेबल, ज़्यादातर जैसे कि Ryzen सीरीज के प्रोसेसर हैं वो हैं सारे ही ज़्यादातर ओवरक्लॉकेबल हैं, सारे ही अनलॉक्ड प्रोसेसर्स हैं। मदरबोर्ड ले लिया A320 जैसा, अब उसके अंदर क्या होगा भैया यार 3.2 GHz पे हमारा प्रोसेसर चल रहा है यार, ये तो हमने देखा था 3.7 3.8 पे भी चलता है, तो चल ही नहीं रहा। तो भैया जो चिपसेट है आपका, जो मदरबोर्ड है, वो भी आप देख के लो कंपेटेबल कि आपका जो प्रोसेसर है, अगर आप उसे ओवरक्लॉक करके चलाना चाह रहे हो या उसका टर्बो बूस्ट का मजा लेना चाह रहे हो, तो जो मदरबोर्ड ले रहे हो वो भी कंपेटेबल होना चाहिए उसके लिए, कि जिस पे वो जो है ओवरक्लॉक हो सके, वो उसकी टर्बो बूस्ट जो है वो काम कर सके। तो मदरबोर्ड को भी आपने देखना चाहिए। वो एक अलग सिनेरियो है कि मदरबोर्ड कैसे चूज करें। इंटेल के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया कि हाउ टू चूज मदरबोर्ड्स फॉर इंटेल प्रोसेसर्स, उसका लिंक मैंने साइड में आई बटन में दे दिया है, नीचे भी दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं कि हाउ टू चूज मदरबोर्ड्स फॉर एनी इंटेल सीपीयू। लेकिन इन शॉर्ट ये मैंने बता दिया आपको कि मदरबोर्ड भी मायने रखता है कि आप कौन से चिपसेट का मदरबोर्ड ले रहे हो। भैया आपकी जो प्रोसेसर है वो पूरा जो है उसकी ओवरक्लॉकिंग वगैरह आप उसको यूज करना चाहते हो, तो वैसा ही आप कंपेटेबल मदरबोर्ड भी साथ में लो उसके। और इसी के साथ ही रैम भी, के रैम भाई जो है कितने मेगाहर्ट्ज की जो है प्रोसेसर सपोर्ट करता है। मान लो एक प्रोसेसर सपोर्ट करता है खाली 2400 या 2600 मेगाहर्ट्ज तक की रैम, और आप उठा के ले आए अपने ज़्यादा पैसे खर्च करके 3000 या 3200 मेगाहर्ट्ज तक की रैम, तो वो चल ही नहीं पाएगी। वो डाउन क्लॉक हो गए 2600 या 2400 मेगाहर्ट्ज पे चलेगी जितनी वो प्रोसेसर सपोर्ट कर पाएगा। तो रैम भी इसलिए चूज करो देख करके कितनी कंपेटेबिलिटी है, प्रोसेसर मैक्सिमम कितने मेगाहर्ट्ज तक की रैम जो है सपोर्ट करता है। तो वेल गाइस, ये थी ओवरऑल कुछ जानकारी आप सबके लिए प्रोसेसर को बाय करने के अंदर। इसके अलावा भी आपको कोई सवाल अगर जहन में उठे आपको प्रोसेसर बाय करने के अंदर, या कोई चीज़ मैं स्किप कर रहा हूँ, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो मुझसे, मैं आपको जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। सो वेल गाइस, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आएगी जल्दी लाइक बटन दबा के लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। अगर आप चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए तो उसे सब्सक्राइब बटन हिट करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन बटन दबा दिए, क्योंकि यार सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन दबाओगे तो आपके पास नई जो भी वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन नहीं आएगा। सब्सक्राइब करने से खाली कोई फायदा नहीं होगा, बेल आइकन भी दबाना जरूरी होता है, ताकि आपकी ड्रॉप डाउन मेन्यू में जो भी नई वीडियो है चैनल पे उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आप किसी भी चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन भी दबाया करो साथ में सब्सक्राइब करने के बाद में। सो वेल गाइस, ऐसी ऑसम वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन का बटन दबा दिए, और मिलते हैं जल्दी एक अपनी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, कीप स्माइलिंग, जय हिंद।